Welcome students in today's class. Today we have to see the practical of lesson number 7, that is Introduction to MS Word. Students, you must have seen the printed documents in your school or somewhere else in the form of letter, notice, exam paper, etc. The printed documents are clearly readable and look quite professional than the handwritten documents. आपने देखे हैं स्कूल में आपको नोटिसेस मिलते थे पहले पेपर पर, अभी तो ऑनलाइन नोटिसेस आ रही हैं, है ना? तो ऑनलाइन नोटिसेस भी डॉक्यूमेंट में टाइप की जाती हैं और अगर प्रिंट भी उसका लिया जाए तो भी वो बहुत अच्छे फॉर्मेट में दिखने में बहुत अच्छा दिखता है as compared to a hand written application or hand written notice, है ना? अगर हाथ से लिखे हुए नोटिस की जगह आपको प्रिंटेड नोटिस अगर मिल जाए तो वो दिखने में ज्यादा अच्छा दिखता है. The printed documents are clearly readable and look quite professional than the handwritten documents and require less human effort. और उसमें efforts भी कम लगेंगे क्योंकि एक बार हम कंप्यूटर पे डॉक्यूमेंट टाइप करेंगे और उसका प्रिंट आउट लेंगे तो एक ही बार हमें लिखना पड़ेगा, है ना? लेकिन अगर हम हैंड रिटन अगर लिखेंगे तो हर एक बच्चे की डायरी में अलग अलग लिख कर देना पड़ेगा नोटिस, है ना? मीन्स इट विल टेक मोर एफर्ट्स, बट इफ वी यूज द प्रिंटेड फॉर्म ऑफ डॉक्यूमेंट देन इट विल सेव आवर एफर्ट्स एंड टाइम. Apart from these, multiple copies of the document can be created very easily and quickly. The MS Word is the most popular application software that allows us to create, edit, and print the document on the computer. MS Word ये ऐसा application software है जो हमें डॉक्यूमेंट क्रिएट करना है, उसपे लिखना, टाइप करना, देन एडिट, उसमें चेंजेस करना. इफ वी वांट टू चेंज कलर साइज, फॉन्ट साइज, फॉन्ट कलर, टेक्स्ट कलर, देन वी कैन आल्सो चेंज एंड वी कैन टेक द प्रिंट आउट ऑफ द डॉक्यूमेंट ऑन द कंप्यूटर. सो लेट्स नो हाउ टू स्टार्ट द एमएस वर्ड एंड हाउ टू वर्क इन इट. To start the MS Word, you have to click on Start. See, you have to click on Windows button. Then in Windows button, you have to click on Start and then All Programs. In All Programs, you can see MS Office folder. See Microsoft Office 2013 folder. I will click on this folder just and I can see this applications of Microsoft Office 2013. In this group or in this folder, you have to select Word 2013, or if you have already given this icon on the desktop, then you can just double click or double click the shortcut icon of Word if it is available on the desktop. The given screen appear. जैसे ही ये document हम Word 2013 select करते हैं, ये window appear होगी, okay? Like this, Word recent. In this Word window, you have to select blank document. You have to just click on blank document option or click on any template to use it. अगर हमें इसमें से ये देखिए, ये जो रेडीमेड डॉक्यूमेंट आपको दिख रहे हैं विथ पिक्चर्स, दीज आर द टेम्पलेट्स, ओके? रेडीमेड डॉक्यूमेंट्स विथ डिफरेंट फॉर्मेट, यू कैन सिलेक्ट दिस टेम्पलेट्स ऑल्सो.
If you don't want, then you can select this blank document. If you want to create your own template or your own document, then you have to click on blank document. Just click here. See, this screen will appear. This document will appear here. The MS Word window appears with a blank document. The MS Word window has these components are given. At top left corner of this window, here is a quick access toolbar. See, this quick access toolbar located on the extreme left of the title bar. ये है टाइटल बार, ये देखिए, ये है रेड कलर का जो दिख रहा है, ये है टाइटल बार। इसके लेफ्ट साइड में आपको ये क्विक एक्सेस टूल बार दिखेगा। इट होल्ड्स वेरियस फ्रीक्वेंटली यूज्ड बटन लाइक सेव, अंडू एंड रीडू बटन। जब हम कोई प्रैक्टिकल परफॉर्म करते हैं, जब हम डॉक्यूमेंट में कुछ लिखते हैं और हमने अगर वो इरेज कर दिया या फिर गलती से वो टेक्स्ट इरेज हो गया और हमें वो टेक्स्ट अगर फिर से चाहिए तो हम अनडू बटन पे क्लिक करेंगे। और अगर हमें ओल्ड वाला फिर से प्रीवियस पोजीशन पे जाना है तो हम रीडू बटन क्लिक करेंगे। अगर वो हमें टेक्स्ट नहीं चाहिए तो हम रीडू बटन पे क्लिक करेंगे। हमने डॉक्यूमेंट बनाने के बाद अगर उस डॉक्यूमेंट को सेव करना है तो देन वी कैन सेव दिस डॉक्यूमेंट विद द हेल्प ऑफ दिस सेव आइकन। ओके, इट्स अ टाइटल बार। दिस रेड कलर बार इज अ टाइटल बार। See, this document one, word, product activation, you can see this is a document one, it's a name of word document. It's a title bar, this red color bar is a title bar and it's a quick access toolbar. The topmost bar of the window is called title bar. It displays the program name as well as current document name. Program हमारा कौन सा है? Word. और document name क्या है? Document 1. If we want to save this document, then we can change the name. Next is window control button. The Word window has following three buttons that are collectively called window control buttons. These three are window control buttons. First, minimize. ये जो छोटा सा horizontal ऐसे bar दिख रहा है, it's a minimize button. Okay? This button used to hide the word window from the screen. अगर हम minimize पे क्लिक करेंगे तो ये word window हमारी minimize हो जाएगी, ठीक है? Screen पे नहीं दिखेगी. Next is maximize. ये यहाँ विंडो का जो ऑप्शन दिख रहा है, इट्स अ मैक्सिमाइज ऑप्शन। दिस मैक्सिमाइज ऑप्शन इज यूज्ड टू इनलार्ज द विंडो वर्ड विंडो इनटू स्टैंडर्ड साइज। अगर ये विंडो छोटी हो गई
सी लाइक दिस। अब ये वर्ड विंडो छोटी हो गई है ना, अब हमें इसे बड़ा करना है, मैक्सिमाइज करना है, देन वी विल जस्ट क्लिक ऑन दिस मैक्सिमाइज ऑप्शन। ये मिनिमाइज बटन, ये मैक्सिमाइज बटन, हम इस मैक्सिमाइज बटन पे क्लिक करेंगे तो विंडो मैक्सिमाइज हो जाएगी, फुल स्क्रीन विंडो बन जाएगी। नाउ क्लोज यूज टू कम आउट फ्रॉम द वर्ड। अगर हमें इस वर्ड एप्लीकेशन में से निकलना है, हमें बंद करनी है ये फाइल, देन वी विल क्लिक ऑन क्लोज ऑप्शन, क्लोज बटन। नाउ नेक्स्ट आर टैब्स। अब देखो ये टाइटल बार के नीचे आपको ये टैब्स दिख रहे हैं, ये फाइल टैब, होम टैब, इंसर्ट, डिजाइन, पेज लेआउट, रेफरेंसेस, मेलिंग्स, रिव्यू एंड व्यू। दीज आर द टैब्स गिवन इन वर्ड डॉक्यूमेंट। ठीक है, अब हर एक टैब पे अलग अलग ऑप्शंस दिए हैं, उसका एक हर एक टैब का अपना रिबन होता है, उस रिबन में अलग अलग ग्रुप में अलग अलग ऑप्शंस दिए हैं। टैब्स आर प्लेस्ड बिलो द टाइटल बार। ये टैब्स कहाँ है, टाइटल बार के जस्ट नीचे। दे कंटेन वेरियस कमांड्स दैट आर यूज्ड टू वर्क इन द एमएस वर्ड। अब ये जो टैब्स है, टैब्स का क्या यूज है, हर एक टैब में अलग अलग कमांड दी है। जैसे होम टैब में आप फॉन्ट का कलर, साइज, शेप चेंज कर सकते हैं, टेक्स्ट की पोजीशन चेंज कर सकते हैं, यू कैन चेंज द स्टाइल ऑफ द टेक्स्ट इन होम टैब। बट इफ यू यूज द इंसर्ट टैब, देन यू हैव टू जस्ट क्लिक ऑन दिस इंसर्ट टैब एंड यू कैन सी डिफरेंट कमांड्स इन दिस न्यू टैब। सी हियर, इफ यू वांट टू इंसर्ट पिक्चर, ऑनलाइन पिक्चर्स, टेबल्स, शेप्स, दिस ऑप्शंस आर गिवन इन इंसर्ट टैब। This design tab, we can change the design of document with the help of design tab. This page layout tab, you can change the paragraph, page setup or lookup of page with the help of page layout tab. Like this, remaining tabs are given. You can use that according to your requirement. Now, we have to click on home tab. So it's a ribbon. See, it's a home ribbon. A ribbon appears when you click on any tab. It contains various commands which are organized in groups. जैसे ही हम किसी टैब पे क्लिक करते हैं तो उसका खुद का एक रिबन अपियर होता है ना, और उस रिबन पे अलग अलग कमांड्स दी रहती है जो अलग अलग ग्रुप्स में डिस्ट्रीब्यूटेड है। फॉर एग्जाम्पल In home tab, you can see the command change the text font or text design or type. Then you can change the text size. You can bold it, underline, italic. Also, you can use the cut, copy and paste option from the clipboard group. फॉन्ट ग्रुप में क्या क्या कर सकते हैं हम, टेक्स्ट का फॉन्ट साइज चेंज कर सकते हैं, टेक्स्ट का कलर वी कैन चेंज विद द हेल्प ऑफ फॉन्ट ग्रुप इन होम रिबन। अगर हमें पैराग्राफ चेंज करना है तो विद द हेल्प ऑफ पैराग्राफ ग्रुप वी कैन चेंज द पैराग्राफ ऑल्सो। सो दीज आर द रिबन्स of different group. It contains various commands which are organized in groups. By default, MS Word opens up with Home tab. अब जैसे ही हमने Word document open किया तो आपको सामने Home tab की Home ribbon activated दिखी है ना। सबसे पहले screen पे आपको Home tab और Home ribbon ही दिखाई दिया, means
By default, MS Word opens up with Home tab. Okay, Word document Home tab से ही open होता है. Next are the groups. A group holds same type of commands in the ribbon. अब ये जो Home ribbon open है, इसपे same type की command भी है, जैसे font. फॉन्ट का स्टाइल चेंज कर सकते हैं हम, उसका साइज बढ़ा सकते हैं, फॉन्ट को कैपिटल में कर सकते हैं, स्मॉल केस में कर सकते हैं, वी कैन चेंज द साइज, आल्सो वी कैन टेक्स्ट इफेक्ट उसे अप्लाई कर सकते हैं, टेक्स्ट को बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, एंड आल्सो यू कैन चेंज द टेक्स्ट कलर. मीन्स ऑल दीज ऑप्शंस आर रिलेटेड विद वन ग्रुप, दैट इज फॉन्ट ग्रुप. ओके, तो सेम कमांड जो एक टेक्स्ट को अप्लाई करनी है, वो एक कॉमन ग्रुप, उन सभी कमांड्स को एक नाम दिया गया है, उसका ग्रुप नेम है फॉन्ट. वैसे ही अगर हमें पैराग्राफ चेंज करना है, लाइन स्पेसिंग बढ़ानी है, देन वी विल सिलेक्ट दिस पैराग्राफ ग्रुप. For example, in paragraph group contains the various formatting options. In font group, you can see various formatting options in the home ribbon. Similarly, in paragraph group also, you can change the paragraph. Next is status bar. This displays the status of the document. अब ये देखो, यहाँ status bar है. यहाँ आपको page number, कितने words बने हैं, अभी हमने कुछ भी नहीं लिखा है, इसलिए zero words है. Page हमारा first है, first document का first page हमारा चल रहा है. Word हम zero है क्योंकि अभी तक हमने कुछ भी लिखा नहीं है. And language है English. We selected the English language. It's a status bar just left down corner of window. Window के left down corner पे ये जो दिख रहा है, ये क्या है? Status bar. This displays the status of the document like total number of pages and words. यहाँ से कितने pages हमने type किए हैं, उस page पर कितने words हैं. It also holds the word views and a slides. कितनी slides है, you can also see here. These views are used to view the document in different environments. Whereas by moving the slider, you can zoom in or out of the document. अब यहाँ यही status bar में right down corner पे आप देखिए, यहाँ zoom का option दिख रहा है. Means we can increase the size of page with the help of moving this bar. Also we can decrease. If we decrease the size of page, then if we increase, then it will see like this. It's a zoom and or we can zoom out. See like this. अगर नहीं चाहिए तो 50% means 100% पे, मतलब इस बार के मिडल पे अगर हम रखेंगे तो हमारा 100% डॉक्यूमेंट हमें मिल जाएगा. It's a स्टेटस बार. समझे स्टेटस बार पे क्या क्या है? पेज नंबर, हाउ मेनी वर्ड्स यू कैन यूज, ऑल्सो द स्लाइड और पेज पैटर्न. ऑल्सो हियर यू कैन सी द डॉक्यूमेंट विद जूम इन एंड जूम आउट ऑप्शन. ओके, एंड लास्ट वन इज अ स्क्रोल बार. यू कैन सी इट्स अ वर्टिकल स्क्रोल बार एट राइट एज ऑफ द विंडो. सी यहाँ ये राइट साइड में देखो, यहाँ ये बार दिख रहा है ना, ये वर्टिकल स्क्रोल बार है. जैसे ही हम इस पे क्लिक करेंगे,
तो स्क्रोल बार ऊपर मूव होगा, और अगर हम नीचे में क्लिक करेंगे तो स्क्रोल बार ड्रॉप डाउन एरो पे क्लिक करने पर नीचे की साइड में मूव होगा. सी लाइक दिस, ये ऐसे ऊपर. यू कैन मूव ऑन द पेज विद द हेल्प ऑफ स्क्रोल बार. अब स्क्रोल बार जो है वो दो टाइप के है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल स्क्रोल बार. अगर हमने पेज का साइज इंक्रीज किया है तो आप ये हॉरिजॉन्टल स्क्रोल बार भी देख सकते हैं. ये देखिए, ये है हॉरिजॉन्टल स्क्रोल बार और ये है वर्टिकल स्क्रोल बार यहाँ पर. और यहाँ अगर हमें पेज पर कुछ लिखना है तो ये यहाँ कर्सर अपीयर होगा. सी, ये ब्लैंक डॉक्यूमेंट है. ब्लैंक डॉक्यूमेंट में ये जो ब्लिंक हो रहा है इट्स अ कर्सर. विद द हेल्प ऑफ दिस कर्सर यू कैन राइट योर टेक्स्ट. So students, here we introduce to the MS Word interface. Here we will stop our practical, and in next class we will see the remaining practical of MS Word application. Thank you.